क्या आपने कभी सोचा है, एक साधारण पंख और 3 छोटे पक्षी आपको जीवन की सबसे बड़ी प्रेरणा दे सकते हैं? यह सिर्फ एक डिजाइन नहीं, बल्कि आजादी, स्वतंत्र भाव और असीम संभावनाओं का प्रतीक है। जब आप इस टैटू को देखेंगे, तो ये आपको हर बार याद दिलाएगा कि आपकी उड़ान किसी सीमा में बंधी नहीं है। एलन टैटू स्टूडियो के कुशल कलाकारों ने इस अद्भुत टैटू को इतनी बारीकी से बनाया है कि ये न सिर्फ दिखने में खूबसूरत है, बल्कि ये आपके भीतर की स्वतंत्रता को भी जागृत करता है। अगर आप भी अपने जीवन की कहानी को इस तरह बयां करना चाहते हैं, तो एलन टैटू स्टूडियो से बेहतर कोई जगह नहीं हो सकती। एलन टैटू स्टूडियो।